वेलकम बैक टू माय चैनल गाइस। कैसे हो आप सब। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं एक पुरानी जीन्स का यूज़ करूंगी। तो इस तरह की पुरानी गर्ल्स की जीन्स मेरे पास एक पड़ी है और पुरानी डिज़ाइन की है, तो उसी का इस्तेमाल मैं कर ले रही हूँ। और पूरी एक खड़ी पूरी जीन्स इसमें लग जाएगी जो मैं बना रही हूँ। तो आप एक बड़ी साइज़ की जीन्स ले लें, चाहे वो बॉयज़ की हो या गर्ल्स की हो। और इस तरह से देखिए मैंने साइड्स निकाल दिए हैं और इसको स्ट्रेट कर लिया है, क्योंकि जीन्स जो थी नीचे से काफ़ी ज़्यादा उसका वो जो मोहड़ी होती है वो चौड़ी वाली थी। तो इस तरह से पार्ट पार्ट करके आप निकाल लीजिए। और इसके बाद से मैं इधर शेडेड है तो मैं शेडेड वाला पीस नहीं, मैं उल्टा साइड का यूज़ करूँगी। देखिए मैं ये वाला पीस यूज़ करूँगी, मेरा सही जो साइड था उसमें शेडेड बना हुआ है। तो दोनों को मिला के मैंने इस तरह से एक सिलाई लगा ली है और एक ऊपर वाली भी सिलाई लगा लीजिए ताकि ये सिलाई फिक्स हो जाए। अभी इसमें से और पीसेस मैंने कट कर ली है, ये देखिए। और यहाँ पे इस साइड में इसको जोड़ दूँगी। अगर आपके पास बड़ी साइज़ की जीन्स है तो आप इसमें जोड़ मत लगाइए, आप एक साथ निकाल लीजिए कपड़ा। लेकिन मेरी जो जीन्स थी वो थोड़ी छोटी थी, तो इसलिए मैंने इसमें अलग से यहाँ पे जॉइंट लगा लिया है। और यहाँ पे लंबाई मैं बता देती हूँ कितना मैंने रखा है। तो 39 इंच की मैंने यहाँ पे लंबाई ले रखी है अभी। और चौड़ाई भी बता देती हूँ, तो चौड़ाई यहाँ पर निकाली है मैंने 13 इंच की चौड़ाई है यहाँ पे। तो इस तरह से, नहीं सॉरी 15 इंच की चौड़ाई है। तो इस तरह से आप 39 इंच लंबाई और 15 इंच चौड़ाई आप ले सकते हो। तो गाइस अब यहाँ से हम इसको डिवाइड करेंगे। तो 9 इंच मैंने यहाँ पे साइड में मैं निकाल रही हूँ। 9 इंच पे निशान लगाएंगे इस साइड में। और 20 से हम लेंगे 21 इंच। ये देखिए यहाँ से हम ले रहे हैं 21 इंच, जो निशान लगाया है वहाँ से यहाँ पे आएगा हमारा जोड़ के ऊपर। और फिर से हम 9 इंच पे निशान लगाएंगे दोबारा से। तो जितना मैंने लिया था उसी में ये डिवाइड हो गया है। तो एक फ्रीज का टॉप जो होता है वही हम बना रहे हैं, तो उसके हिसाब से ही ये डिवाइड हो गया है मेरे लिए। तो 9 इंच साइड में पॉकेट्स निकली हैं और बीच में जो टॉप होता है वो 21 इंच रखा हुआ है मैंने, और उतना ही होता भी है। इस तरह से ये मार्क कर लेंगे पॉकेट के लिए अलग वाला, और ये वाला तो मार्क है ही है क्योंकि मेरा जॉइंट है वहाँ पे। और इसको करने के बाद अगर गाइस आपके पास पुराना कोई भी फ्रीज का टॉप कवर है तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने पहले बना रखा है, इसकी वीडियो मैंने डाल दी है। इसमें मैंने छोटे छोटे कपड़ों का यूज़ किया था और इसमें मैंने पुराने चावल की बोरी का यूज़ किया है, बिल्कुल भी ज़ीरो कॉस्ट पे ये था। तो कोई भी एक आपके पास टॉप कवर है तो उसके हिसाब से आप कटिंग कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे फ्रीज जीन्स है उसका इतनी लंबाई चौड़ाई नहीं मिली है, तो हम बाद में इसमें किसी अदर कलर की पट्टियाँ लगाएंगे। तो गाइज़ यहाँ पे अब सबसे पहले हम इनको डिवाइड करेंगे। तो डिवाइड करने के लिए ऊपर वाला मैं डिज़ाइनिंग करूँगी। तो यहाँ पे 3 इंच लगाइए निशान। ये देखिए ऊपर जो टॉप है उसी टॉप पे सिर्फ लगा रही हूँ मैं, जो 21 इंच का हमने निकाला है। सब में 3-3 इंच का निशान लगा लीजिए। ये देखिए। और इसके बाद से इसकी जो है हम किसी स्केल से एकदम स्ट्रेट लाइन खींच देंगे 3-3 इंच का, जो हमने निशान लगाया उसके ऊपर। तो ये मार्क मैंने कर लिया है 3-3 इंच के लिए जो लंबाई है उसके हिसाब से। अब हम चौड़ाई की तरफ भी मार्क करेंगे। तो चौड़ाई के लिए मार्क करने के लिए फिर से इंची टेप का इस्तेमाल करिए और यहाँ से हम चौड़ाई लेंगे 3 इंच की अगेन। तो जहाँ से जोड़ है यानी कि पॉकेट का कपड़ा है वहाँ से ही हम मार्क करेंगे। सिर्फ ये जो ऊपर का टॉप है उसी पे करना है हमें। तो ये देखिए 3-3 इंच की मैंने निशान लगाई है और अगेन स्केल से आप इसकी भी लाइंस डिवाइड कर दें। स्केल की हेल्प ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि एकदम सीधी सीधी लाइंस डिवाइड करेंगे तभी इस पर हम मशीन लगाएंगे, सिलाई चलाएंगे। ये देखिए इस तरह की कुछ बॉक्सेस हमने बना लिए हैं। और यहाँ पे जो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ वो है पुराने यूनिफॉर्म का कपड़ा। तो कोई भी कुछ भी ले लीजिए, मुझे ये कॉन्ट्रास्ट अच्छा लगा था तो मैंने ये ले लिया। आप कोई भी शर्ट या कुछ भी आप ले सकते हो।
इस तरह से पतले पतले स्ट्राइप्स काटने के बाद इन्हीं को अंदर से जो रॉ एजेस हैं इनके धागे वगैरह उनको अंदर करके हम इस तरह से सिलाइयाँ लंबी लंबी लगाएंगे पट्टियों पे पूरा। गाइज़ ये देखिए, ये बॉक्सेस मैंने बना के रेडी किए हैं। सिंगल सिंगल सिलाई लगाई है और पतली पतली ही, ज़्यादा चौड़ी मैंने नहीं लगाई है पट्टियाँ। तो इस तरह से आप बॉक्सेस बना लीजिए। और ये टॉप हमारा हुआ और साइड्स में हमारे पॉकेट के लिए हमने छोड़ रखा है। अब यहाँ पे पॉकेट्स को हम बनाएंगे। तो पॉकेट्स के लिए जो थोड़ी जीन्स बचा के रखी है उसमें से हम पॉकेट्स निकालेंगे, इसमें से कट करेंगे। तो ये देखिए, इसमें से मैंने कट किया है, थोड़ा सा कम पड़ रहा है तो मैं इसमें यहाँ पे अलग से पट्टी जोड़ दूँगी इसमें। तो दोनों साइड की इस तरह से मैंने जॉइंट कर लिया है और ये दोनों पॉकेट्स तैयार हो गई हैं। अब इन पर भी हम मार्क कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, मैंने 3 लाइन्स इसमें ड्रॉ की है और ऊपर जो है 1/2 इंच मैंने ज़्यादा रखा हुआ है क्योंकि हमें ऊपर वाला मोड़ना है, और बाकी सब हमने 2-2 इंच की उस पर डिस्टेंस पे मार्क किया हुआ है। ये सारा 2-2 इंच है और ऊपर का सिर्फ 2.5 है क्योंकि हमें वहाँ पे मोड़ना है माउथ एरिया में। तो इस तरह से मार्किंग कर लीजिए आप दोनों पॉकेट्स में। और लाइंस देख लीजिए कितनी लाइंस लगानी है, दोनों पे मैंने इसी तरह से निकाल लिया है। अभी क्या करेंगे, इस पॉकेट को इस तरह से बीच से फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद एक बीचों बीच में हम मार्क करेंगे। गाइस कपड़े इसमें कम है तो इसीलिए पॉकेट्स 2 ही निकलेंगी, तो इसीलिए मैं 20 से सिर्फ इसको डिवाइड कर रही हूँ पॉकेट्स के लिए। तो इस तरह से देखिए, निशान मार्क करने के बाद अब हमें पाइपिंग करनी है। तो पाइपिंग सबसे पहले हम बीच वाली लाइन पाइपिंग करेंगे, ये वाली। उसके बाद से पाइपिंग करने का यहाँ से इसका माउथ एरिया मोड़ देंगे, फिर ये सारी पाइपिंग्स लगाएंगे इसमें, दोनों में करना है। तो गाइज़ ये देखिए, बीच से मैंने डिवाइड कर लिया है और 3 लाइंस जो हमने ड्रॉ की थी वो हमने खींच ली है और ऊपर की तरफ माउथ एरिया भी मैंने मोड़ दिया इसका। ये पॉकेट्स हैं। अब इन पॉकेट्स को हम यहाँ सेट कर लेंगे। जो टॉप की जो लास्ट वाली लाइन है उसके थोड़ा नीचे हम पॉकेट्स को रखेंगे और तीनों तरफ इसकी सिलाई लगा देंगे और बीच से पॉकेट को भी हम डिवाइड कर लेंगे। दोनों तरफ ये कर लेते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे ये लग गया है। ये वाली इस पर भी सिलाई लगाइएगा ताकि यहाँ से ये पॉकेट जो है डिवाइड हो जाए। हाँ, मैं डिवाइड नहीं करूँगी इसीलिए मैंने छोड़ दिया है। आप इस पर डिवाइड कर लीजिएगा अगर आपको चाहिए होगा तो। ये कंप्लीट हो गया है। अब हम इसके चारों साइड्स मोड़ेंगे। साइड्स मोड़ने के लिए आप करीबन 3 इंच की आप पट्टी काटिएगा क्योंकि हमने बताया था कि ये इतने ज़्यादा नहीं हैं जीन्स के कपड़े, इसीलिए इनको कवर करने के लिए हम पट्टियाँ चौड़ी इस तरह से चौड़ी चौड़ी पट्टी लगाइएगा ताकि पूरा फ्रीज का टॉप कवर हो जाए। तो चारों तरफ से इस तरह से मैंने पट्टियाँ इस पर लगा डाली हैं और ये देखिए, ये कंप्लीट हो गया है। अब ऊपर का जो टॉप है उसमें सिर्फ डिज़ाइनिंग बाकी है, तो उसके लिए मैंने सेलेक्ट किया है कि मेरे पास पुराने बटन्स हैं जो मैंने जितने भी DIY अब तक किए हैं शर्ट के, उनके मैंने निकाल के रखे हुए हैं। ये देखिए, इसमें से भी मैं अभी निकाल लूँगी। इस तरह से मैं निकाल लेती हूँ सारे शर्ट के। तो ये निकाल के रखे हैं मैंने, तो इनका इस्तेमाल करूँगी और जितने भी स्क्वायर हैं ऊपर सब स्क्वायर्स में मैं इसमें लगा डालूँगी इस तरह से बटन्स। बहुत ही प्यारा लगता है ये वाला। तो गाइज़ यहाँ देखिए, यहाँ पे मैंने जितने भी स्क्वायर्स हैं वो मैंने लगा डाले हैं इस तरह से, ये देखिए। और पीछे की तरफ से आप बहुत अच्छे से इसको वॉश कर सकते हैं कि बहुत ही आराम से ये वॉशेबल है। जितना भी वॉश करिएगा ख़राब होने वाली नहीं। आप जानते हो कि जीन्स का कपड़ा कितना मजबूत होता है। करीब से मैं दिखा रही हूँ, इसका लुक बहुत ही प्यारा आया है। गाइस फाइनल क्लिप दिखाने से पहले आपको एक क्विक यूज़फुल चीज़ का अपडेट दे देती हूँ। ये है मेंस्ट्रुअल कप, जिसका वीडियो मैंने अभी हाल ही में डाला था। क्योंकि वेमेंस हाइजीन कैंपेन चल रहा है तो ये आपको बताना बहुत ज़रूरी है कि इससे आप साइकिलिंग कर सकते हैं, योगा कर सकते हैं। बहुत ही यूज़फुल है हर लड़की के लिए और काफ़ी फ्रीडम देता है। साथ ही साथ अगर आपको इसको वॉश करना है तो आप एवर्टीन का नेचुरल इंटीमेट वॉश यूज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी हाइजीन दे देगा आपको।
तो गाइज़ यहाँ पे आप देख लो, मैंने यहाँ पे इसको सेट कर दिया है और ये आपके डिपेंड करता है कि आपको पसंद आया कि नहीं आया। लेकिन मैं अपनी बात बताऊँ तो मुझे अब तक का सबसे अच्छा ये फ्रीज टॉप कवर लग रहा है। कॉम्बिनेशन वाइज भी अच्छा लग रहा है और साथ ही साथ जो इसका बटन का डिज़ाइन मैंने किया है क्रिएट, वो भी मुझे बहुत पसंद आया है। और एक चीज़ बता दूं मैं कि इसमें मैंने एक भी रुपया खर्च नहीं किया है। यहाँ पे जीन्स पुरानी मैंने यूज़ की है, ड्रेस का मटेरियल जो कपड़ा था वो भी मैंने पुराना पट्टियों के लिए यूज़ किया है। साथ ही साथ सारे बटन्स मैंने पुराने शर्ट के निकाल के जमा कर रखे थे, तो उसका मैंने इस्तेमाल कर रखा है इसमें। तो गाइस बिल्कुल ज़ीरो कॉस्ट पे ये बनने वाली है। तो अगर आपको बटन्स नहीं है तो 10-12 रुपए के आप बटन्स लगा सकते हैं इसमें, तो भी आपको बहुत बड़ा खर्चा नहीं आएगा। और अगर आपके पास ड्रेस का कपड़ा नहीं है तो कोई भी आप कुर्ती या कुछ भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये लुक कैसा लगा। थैंक यू, बाय।